ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله رب العالمين مخلص موحد مسلمان بزرگو السلام علیکم اللہ رب العزت نے ایک عدالت دا دن مقرر فرمایا ہے جس عدالت دے اندر اللہ دی مرضی اور منشا تو بغیر کوئی سفارش کرن دی بھی طاقت نہ رکھ سی اور عدالت بھی ایسی ہو سی کہ مجرم خود اعتراف کر سی کہ واقعی میں اے جرم کیتا ہے بلکہ مجرم دا خود اپنا وجود ہی اس بات دی گواہی دے سی کہ واقعی اس بندے نے اے جرائم کیتے ہیں جداں مجرم ثابت ہو جائے پھر بندہ کوشش کرتا ہے کہ لے دے کے کسے نہ کسے طریقے نال اس سزا تو بچیا جائے تو اس عدالت دا قانون رب نے بیان فرمایا لا یؤخذ منہا عدل کہ ساری کائنات دے بھی اگر خزانے کٹھے کر کے جمع کر کے چند دے وے تو بھی منصف اور عادل نے اس دی سزا دے اندر ایک رتی برابر بھی تخفیف نہیں فرمائی جو فیصلہ ہو سی دو ٹوک ہو سی اٹل ہو سی تے فیصلہ بھی ایسا ہو سی کہ جس فیصلے دے اندر اپیل دی بھی گنجائش کوئی نہ ہو سی عدالت دا دن رب نے
قیامت مقرر فرمایا ہے، آخرت کا دن، مطلب اے ہویا کہ جو بھی روئے زمین تے انسان آیا ہے اس نے اپنی دنیاوی زندگی دی ایک ایک حرکت ایک ایک ساہ دا حساب ضرور دیوڑ ہے اس لا یزال رب دی عدالت وچ۔ اسے واسطے اسلام دے ارکان دے اندر سب تو اہم رکن اسلام اے ہی ہے کہ مسلمان مند ہے کہ مالک یوم الدین۔ اے سورت فاتحہ پڑھتے ہیں نا نماز، تو اس دے اندر اس بات دا اقرار کردے ہیں مالک یوم الدین، انصاف والے دن دا بھی مالک کون ہے؟ اللہ ہے۔ ایتھے میں توانوں آکھاں کہ تساں مجرم ہو، کافر ہو، مشرک ہو، تساں من آکھو کہ تو مشرک ہے، تو بے دین ہے، تو اسلام تو خارج ہے، تو پھر گتھم گتھا ہی ہونا سے لڑائی ہونی ہے، دنگا فساد ہونا ہے، مگر اس دی عدالت دے اندر جدا حاضر ہونا ہے تے جس دے حق چ اس رب فیصلہ فرما دیتا کہ اے مجرم ہے، اے مشرک ہے، اے بے دین ہے، اے میرے محمد دا دشمن ہے، اتھے پھر کسے دی جرت ہے ملا سر پٹ کے آکھے جو فتویٰ کیوں پیا لینا ہے؟ بولو تو صحیح یار، خدا دے گھر چاہے بیٹھے ہو مسلمان دے دل نو سکون تو رب دے گھر چ ملدا ہے، تے تسا اج بیٹھے ہو جی میں گھروں لڑ بھڑ کے آئے بیٹھے ہو۔ اللہ دے بندے حشاش بشاش ہو کے بہو خوش ہو وہ کہ تسا او آئے بیٹھے ہو جنہاں دا آونا رب نے اپنے گھر وچ پسند فرمایا ہے، ورنہ ویلا کوئی بھی نہیں ہے۔ تانوں بھی مشاغل ہیں، مصروفیات ہیں، کاروبار ہیں، مگر سارے چھوڑ کے جے آئے بیٹھے ہو تو معلوم ہوندا ہے تہاڈا آونا رب نے پسند فرمایا ہے، تے جے آ گئے ہو تو پھر ہن رٹھے ہوئے نہ بھو، تساں تو میرے در انج ویکھ رہے ہو جیویں میں تہاڈا پچھلے سال دا کوئی ادھار دے والا ہو۔ میری گلاں نو تھوڑا جی غور نال سنو سمجھو، تقریراں شکریراں اگے بھی سنتے رہتے ہو، وقت بھی سنتے رہ سو، مگر اے جڑی ایک گل میں سمجھاونا چاہنا اس دی طرف تھوڑی جی توجہ کرو۔ مرد ہے یا عورت ہے، کافر ہے یا مسلمان ہے، جیڑ ہے قوم قبیلہ خاندان دا ہے، اتنا تو مسلمان مند ہے کہ اس نے مر کے کہیں دی عدالت وچ بہنا ہے۔ سارے بولو اللہ دی عدالت وچ بہنا ہے، تے اللہ فرماتا ہے لا یظلم ربک احدا، میرا سونا محمد پاک تیرے رب ہون دی مینو قسم ہے کہ میں رب کسے تے رتی برابر بھی ظلم زیادتی نہیں کرے، جو رب کرے سی نرا عدل و انصاف ہو سی۔ جدا اللہ دی عدالت چ اساں تساں سارے حاضر ہوڑا ہے اتھے اللہ نے فرما بڑا ہے الم آہد الیکم یا بنی آدم، یا بنی آدم، او میرے آدم
دی اولاد، علم احد، کیا تسا میرے نال معاہدہ کوئی نہیں کیتا؟ احد یعنی عہد، وعدہ، وعدہ نہیں کیتا کیڑی شہ دا؟ او اللہ نے عالم زر دے اندر ہر انسان کولو اے وعدہ لے آئی، الستو بے ربکم، کیا میں تہاڈا اکیلا رب کافی ہاں یا نہیں؟ اوے تسا سارے وعدہ نہیں کیتا؟ کالو بلا، اللہ سانو تیری ذات کی قسم ہے تیتھو علاوہ سانو اور کسے رب دی ضرورت؟ علم آہد، اے وعدہ کیتا نہ ہے؟ بالکل اللہ کیتا ہے. اگو اللہ فرما سی اللہ تعبد الشیطان، پھر میرے نال وعدہ کر کے تیاری شیطان نال کیوں لائی آئے؟ وعدہ میرے نال، یاری تے سنگت میرے دشمن نال، اللہ تعبد الشیطان کیوں اُدھ نال تعلق پیدا کیتا ہے؟ حالانکہ میں رب تانو بار بار آدھریا، انہو لکم عدوون عدوون عدوون، اے تہاڈا ہی دشمن ہے تے میں رب دا ہی دشمن ہے. میں رب بار بار تانو دسیندا رہیا کہ اے تہاڈے پہلے آدم یعنی تہاڈے پیو دا ہی دشمن ہے. جیڑا تہاڈے پیو دا دشمن ہے او اس دی اولاد دا خیر خواہ ہو سکدا؟ بولو یار، پیو دے دشمناں نو جفیاں پاون والی اولاد حلالی نہیں ہوندی. اللہ نے فرماونا ہے تہاڈے پیو نال اس دشمنی کیتی کہ نہیں کیتی، پھر اودے نال سنگت کیوں لائی ہے؟ اس وقت جنہاں کولو رب نے اے سوال کرنا ہے انہاں کولو اے کوئی جواب ہو سی؟ بولو تو صحیح یار، ہن نے پے بلندے رب تواڈے میرے کولو اے پوچھنا ہے، اے سوال ہونا ہے. اللہ سائیاں اسا جٹا سے جہلا سے سانو پتہ کو نہیں لگا. اچھا پھر اللہ فرمائی سی علم یاتکم رسولم منکم یتلون علیکم آیات ربکم. آیات پڑھو چا قرآن دا لفظ ہے، میں کوئی بزرگاں دی پوتھی تے لئی نہیں بیٹھا. علم یاتکم، کیا نہیں آئے تھے تمہارے پاس رسولن، میں رب دا پیغام پہنچانے والے، من کم تواڈے وچو اٹھا کے میں رب نے کھلے ہن، تے او میرا پیغام کتھو دیندے ہن؟ یتلون علیکم آیات ربکم، او تانو میں رب دا قرآن پڑھ پڑھ کے سنیندے ہن. وینذرونکم، اور تانو ڈرائیندے ہن، لقاء اس ملاقات دی، کیڑے دن دی؟ یوم کو محاضا، اے جڑے دن چ آئے کھلے ہو اسے دن دے متعلق تانو میں رب دا قرآن پڑھ کے سناون والے کوئی نہ آئے. جتنے بیٹھو اسا تسا سارے رل کے اکساں قالو بلا شہدنا، اللہ اسا گواہی پہ دینے ہیں بالکل سانو قرآن سناون والے بولو آیا. ہن یہ اعتراض ہی ختم ہو گیا. او جڑا انہاں آکھے بس جٹا سے ان پڑھا سے، سانو تو کسی چیز کا پتہ ہی کوئی نہیں. تو اللہ نے فرماونا ہے بھائی تیرے جڑے شہر تو رانا ہے، جڑے محلے چ، جڑے علاقے بچ، اتھے تینو رب دا قرآن سناون والا کوئی نہیں آیا. انہاں مننا ہے کہ واقعی اللہ اللہ دا قرآن سناون والے. ہن اللہ اس بندے کول پوچھسی ہن تو آپ گواہی دے کہ تو اج میری عدالت چ کس حیثیت نال آیا کھلا ہے؟ اس اگو آکھڑا ہے وشہدو علی انفسہم،
अनुभव से उन्होंने गवाही देनी है अपनी जान के मुतालिक कि शहदी अन्नहुम कानू काफिरीन, मैं काफरां वाली जिंदगी गुजारी है। पुछो मौलिया को रब दे कुरान ने नहीं फरमाया, ये बंदा खुद मने सी के अन्नहुम कानू हुण नहीं आते हैं। अज जेकर रब दे कुरान ते ईमान रख लियो तो कल नू ए इतराफ ना करना पौसी। इसे वास्ते अल्लाह ने फरमाया है कि मैं रब की अदालत दे अंदर तक सारे ने हाजिर होना है, भावे बरेलवी है, दियोबंदी है, नक्शबंदी है, मौलवी है या पीर है, गद्दी नशीन है, आलम है, जाहिल है, सैयद है, शाह है, गदा है, अपना है, बिगाना है, काला है, गोरा है, बुढ़ा है, जवान है, अरबी है या अजमी है, छोटा है या बड़ा है, अल्लाह की अदालत च हाजिर होना है। तो मालूम होया अल्लाह की अदालत के अंदर बचना उसे बंदे है जिसके हक च गवाहियां देवन वाला रब दा कुरान हो सी। कड़ी किताब हो सी, बोलो रब दा कुरान हो सी। इसे वास्ते जद उन्होंने आखना है ना अन्नहुम कानू काफिरीन, अल्लाह सा काफर वाली जिंदगी गुजारी, उस वक्त सोना मुहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओ हुसन रब दे अर्श दे खब्बे पावे नाल खलोते हो सन। रब दा अर्श लगा पे इस पासे, रब दा कुरान है इस पासे, सोना मुहम्मद खैरुल अनाम है। जिस वक्त एक कुरान खलोता होना है इदू सोना मुहम्मद रसूलुल्लाह हो सी, तो क्या ही मंजर हो सी कि फिर इस सारे दे सारे मजमे की सरपरस्ती खुद रब रहमान पे करेंदा होना है। ए सोना मुहम्मद पाक बोले से काल रसूल, रसूलुल्लाह बोले सी, ओ फरमाए सी या रब इन्ना कौमी इत्तखजु हादल कुरान महजूरा, ऐ रब ऐ मेरी कौम इन्होंने तेरे इस कुरान कलाम अल्लाह नु अलियाजु बिल्ला महजूरा। चलो मेरी तो हूँ जबान जेब नहीं देंदी, वैसे हूँ कुरान ने लफ्ज जो बोले महजूरा, बंदा कोई बंदे नाल गल पे करदा होवे ना तो बंदा यार छोड़ पर छोड़ एदी गल नहीं पर छोड़ यार इस गल नहीं छोड़ एदी क्या है सी यार, गल दी समझ आई ने। अल्लाह दे रसूल ने फरमावना हाज़ल कुरान महजूरा, जदा इस नू रब दे कुरान दी गल कीती जावे आता छोड़ यार, हजरत रजो फरमाया ठीक आख्या, मौलवी साहब जो आख्या ठीक आख्या, कुरान दी गल आवे आता दाई छोड़े से। उस वक्त वम्ताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून, अल्लाह ने फरमावना है जिसके खिलाफ मेरा मुहम्मद रसूलुल्लाह भी गवाहियां दे रहा होवे ते मैं रब दा कुरान भी ओदा मुखालिफ होवे, ए मैं रब दी अदालत च मुजरिम साबित हो गया। एदा बड़ा जुर्म ए है कि इसने कुरान नाल ताल्लुक, बोलो यार अज शायद मेरी गल्ला तुहानू तकलीफ दे महसूस हो रही हो सके, मगर मनो तो भावे ना मनो वंजना तो है जो सही अल्लाह की अदालत वहना है। और जिन्होंने जला के हिंदू जला के राख पानिया च लुढ़ा देंदे
रब उन्होंने भी जिंदा करके अपनी अदालत च खड़ा करना है। बचना किसे ने वंताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून मुजरिम वखरा हो जाए एडा बद नसीबे के मैं रब दे मुमिनीन मुखलिसीन दिया सफ़ां दे अंदर भी अदा खलौना मैं रब बर्दाश्त नहीं करेंदा। जदा ओदियां सफ़ां भी रब ने अलहदा कर देवनिया है फिर अल्लाह दा कुरान फरमांदा है अल यौम नख्तम अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अईदीहिम व तशहदु अरजुलुहुम। अल्लाह ने ओदी जबान नू बंद कर देना है उसकी जबान ते रब ने ठप्पा लगा देना है। अल्लाह फरमांदा है उस दे अंदर वल बोलण दी ताकत भी नहीं राणी वतु कल्ले मुना आईदी हिम ओदे हथ दियां अंगलियां दे पोटियां विचों आवाजा पईयां निकल दियां होणियां इन्हां हथां ने बोलना है बोल बोल के खले आते हो सैन अल्लाह सानू सिना ते पैंदा रह गया है चोरियां ते लेंदा रह गया है शराबा ते लेंदा रह गया है बेहयाइयां ते सूद खोरियां ते लेंदा रह गया है। ए लोगां दियां थियां भैणां दे इज्जत दे दुपट्टे दियां लीरां लीरां इना हत्था नाल करेंदा रह गया है। वतशहदु अरजुलुहुम एदे पहर भी बोल बोल के गवाहियां देवणियां असा किथे किथे टुरदे रहे आए लोगां दियां नजरां तो बच के रात दी तारीकी दे अंदर जिना दियां महफलां सजाईंदे रहे आए शराबां पींदे रह गए आए कण पिछों गीबत करेंदे रह गए आए। जदा ए हाथ ते पाए खुद बंदे दे खिलाफ पै गवाहियां देंदे आणे उस मौके ते इस मुजरिम ने के करना है यौम यअज़्ज़ु ज़ालिमु अला यदैये ए अपने हत्थां नूं चक मारना शुरू कर देना है वढ़न लगवैना है चक पिया मरेंदा आउणा है पुछण वाले ने पुछना है के बढ़िया गई अज अपने वजूद नूं खला कटेंदा है उसने आखना है यारो मेरे नाल दा बद नसीब बद बख्त रब दी मखलूक जो होर कोई नहीं क्योंकि अज मेरा अपना वजूद भी मेरे खिलाफ गवाहियां पिया देना है। उसने आखना जुर्म केड़ा कीता है गुनाह केड़ा कीता है जिहदी वजह तो तेरा वजूद ही तेरा मुखालिफ हो गया है उस वक्त उसने एतराफ करना है यकूलु या लैतनी इत्तखज़्तु मअर रसूल सबीला या लैतनी ये हुण अरबी दा लफ्ज़ है इहदी वुसअत बड़ी है या लैत लैत उत्थे बोलिया वैंदा जिथे अफसोस की इंतहा ते बंदा अपन रहता ओ समझ आ रही ने ओ सकना या लैता हाल वोए मर गए उसे आज काश इत्तखाज तो मा हर रसूल सबीला सारी दुनिया नु कंड कर दे वहा मगर सोड़े मोहम्मद दे दीन ते शरीयत नु ना छोड़ा। तो मालूम होया
उत्थे फैसले हो सन तो इसे रब दे कुरान दे मुताबिक हो सन। समझ रहे हो? तो ये जड़े खाड़ियाँ रगड़ाई बैठे हो किड़ा मुँह लैके अल्लाह की अदालत हाजिर हो सो जड़ी हालत च मरना ही ने उस हालत च रब ने दिन के अमत दे उठावना है। ज़हन च रखो बंदा अगर नमाज की हालत च सजदे की हालत च क़याम की हालत च रकू की हालत च मर गया दिन के अमत दे उठी सी तो उसे सजदे की हालत च अल्लाह की अदालत च हाजिर हो सी। जड़ी हालत च बंदे ने मरना है उससे हालत च रब ने दिन कयामत दे उठा। जे दाढ़ी रगड़ाई हुई है तो फिर उ आ रही हूँ नहीं बोलें देख ये समझे मरण के बाद कबर च एडी हो गई सी जितनी रखी वादा उतनी राणी है। तो मैं ये दस अल्लाह दे रसूल दा सामना कड़ी हालत करे से इस उम्मत दा पैगंबर तो है बेमिसाल बेमिसाल है जी। अब यार रसूल अल्लाह नू तो बेमिसाल मनो ना अल्लाह दा महबूब बेऐब तो बेमिसाल है कि नहीं है उदे चेहरा अनवर ते दाढ़ी है हूँ इन ही तो नबी दी दाढ़ी तो मनो यार है ना। तो फिर तू जो दिन कयामत दे जावे उमती होवे टमाटर तरह मुँह कढ़ी वदा ते सोहना मुहम्मद अरश दे पावे नाल खलोता होवे बड़ी सोहनी दाढ़ी ढुकी होई ते अल्लाह आखे सारी कायनात नू ओ यार जे मेरे महबूब वर्गा है तो जरा सिर पट के विखावे ना भाई नू मेरे मुहम्मद जैसा मैं रब ने कोई होर बनाया है जे मेरा मोहम्मद बेऐब ते बेमिसाल है मनिया हया के मोहम्मद बेमिसाल है तो फिर मोहम्मद दा चेहरा मुना के गटर च क्यों सटे दा रह गया कोई है जवाब बोलो तो सही यार कोई है जवाब। अल्लाह सवाल उथा ही करना है जिथे तेरे मेरे को जवाब कोई नहीं होगा। ये नाजिक मामला है ते उत्थे मेरी तो एक गल्ला मैं जड़ा कुरान पढ़ के सुना रहा तू इधू सुन से इधू टपा छुड़े से इथू उठी से छंड के उठी से मगर मैं बार बार बैठा समझाइना जड़ी हालत नाली जिंदगी गुजारी है तेरी एक एक हालत का रिकॉर्ड किसकी अदालत मौजूद है बोल अल्लाह दे हां पेश हो रही। फिक्रे आखरत रखन वाला बंदा कदी भी ना दुनिया ते जलील हो सकता है ना आखरत हो सकता है। जड़ी मस्ती दे अंदर तू वधा है ना भाई असा बस नबी दे उम्मती बन गए कलमा इस्लाम पढ़ लिया अल्लाह दी कसम है तेनू किसी धोखे दे अंदर सटे हो रहा है कोई तू इस्लाम च नहीं बदा। अगर एडा सस्ता इस्लाम है बे जिमें तू मर्जी आवे कीती रखे तैथू पुछड़ गुछड़ वाला ही कोई ना हो तो बिलाल इन्हें सुके ते अंगारिया ते लेटता रह गए। हजरत सुमैया दे दो लख्त दो टुकड़े उठ खड़े करके एक दा मुंह मशरक एक दा मुंह मगरब वाल करके जींदी सुमैया दे दो टुकड़े कीते गए हैं सिर्फ इस वजह तो कि उसने मोहम्मद की लाज रखी है वो अपनी जान दे के ता जन्नत च जाए तू सारा कुछ लुढ़ा के मोहम्मद की सुन्नत रू तबाह करके वही जन्नत का उम्मीदवार बनया रहे तो इतो वा बेवकूफ और कौन हो सकता है। एडी सस्ती जन्नत नहीं है मत समझ के असा मौलविया नाल ताल्लुक रखने आए मौलवी साहब और तनखा दा को 400-500 रुपया देने आए दाणिया दा गट्टू दे छोड़िया कदी जनाब उन्हें जुमरात वाले दे को दुध शुद्ध दे छोड़िया को सब्जी दे छोड़ी बस बख्शी गए आए
इंज दुध नाल ते सीवियां ते हलवियां नाल बख्शीवना होंदा तां मेरे ख्याल है जहन्नम रब मुड्डू बनावे ही ना। जिहड़ी हालत हुण असां कीती होई है भई सारी जिंदगी रब दे घर दा ओ बंदा मूंह ही नहीं दिठा, मरिया औलाद पिछू चाली देगा पका के कुलखानी दियां प्यो नूं धिक्का दित्ता सीधा गया जन्नत च। देगा इसे तू पकवाईने आए। अच्छा मतलब तुस सिरे बीड़न आले बैठे हो पकवाण आले ने। अल्लाह दे बंदे कुलखानियां कराईदे नहीं। देगा पकाइया भाई होर बाबा बख्शी गया इसे वास्ते पकाइने आए ना। भाई देगा एक कुलखानियां खत्म एक किस वास्ते होंगे उस मोए बंदे वास्ते कराया जाता है इसे वास्ते कराया है तो मोए बंदे नू वो क्या फायदा समझ के कराइंदा है। मेरा बाबा बोलो बख्शी भाई से मतलब के भाई जे तुड़ी पिछू कुलखानी ना हो बाबा आधे टंगया खला है ना जहन्नम ते ना जन्नत। देग पिछू सट मरे दी बाबा टिपाणा खा के जन्नत दे आधे। ओए अल्लाह दे बंदे कुछ अकल तो कम लाओ। देगा चावलां खीरां सीवियां हलवियां नाल जे जन्नत मिलदी तो इमाम उल अंबिया मुहम्मद मुस्तफा रो रो के अपना जद्दी शहर मक्का छोड़ के मदीने कदी ना जावे। सोना मुहम्मद पाक हिजरत भी करेंदा वेंदा है हट हट के बैतुल्ला वल वेख के रोंदा है रो के आदा बैतुल्ला मुहम्मद दा दिल नहीं करता तेनू छड्डण वास्ते मगर के करा मेरी कौम मैनू इत्थे रहण नहीं। ते तू ते मैं कलमा पढ़ के मलूम होंदा है सोने मुहम्मद दे दीन ते बड़ा एहसान चाड़ी वधिया है। अजे मौका यही इस जिंदगी नू कीमती जिंदगी समझ अपनी इसलाह कर लै ते और ये जेड़ा कुछ हो रहा है ये मैं जेड़ा तेरे सामने दर्द दिल दा इजहार करदा पिया ये रब दे फिरिश्ते रिकॉर्ड कर रहे हैं। ये दिन कयामत दे जदा रब तेरे को पुछना है ते तो आखना है जो नहीं अल्लाह मैं तो ये काम कोई ना कीता अल्लाह इहो रिकॉर्ड चाह के तेरे सामने ते करे सी वजदु मा अमिलो आजरन ला यज़लिमु रब्बुका अहदन। अल्लाह फरमांदा है उस बंदे दी अखी दे सामने ओदा नाम अमाल चाह के हाजिर कर देना है वजदु मा अमिलो आजरा इनदा उत्थे नजरां दा पिया आउणा है जिवें वीडियो रिकॉर्ड होवे अल्लाह ने विखावणा वेख ओ तू विच बैठा के कोई ना ओ कलीमुल्ला तैनू रब दा कुरआन सुना रहा के नहीं तू ही विचे बैठा है तैनू जदा एहसास दिला रहा तू बेनमाज़ी क्यों बनया है शराबी क्यों बनया रहा है जानी क्यों बनया रहा है सोने मुहम्मद की सुन्नत का कातल क्यों बनया रहा है। उस वक़्त उसने वेख के इतराफ़ करना है ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा। वेख के उसने आखना है मैनू तो इंज मालूम होंदा मैं जदा दा जमिया कोई बंदा कैमरा लैके मेरी खुरिया ते चढ़िया रह गया है मेरी कोई हरकत भी छुपी हुई कोई नहीं है हर हरकत दा नक्शा बनया पिया है। उस वक्त अल्लाह ने फरमाना है कि जेड़ा कुछ कीता है
वो कुछ तेरे सामने जाहिर है। मैं रब ने कह दे खाते दे गुना तेरे खाते च नहीं पाए। ए ओए कर तो तेन जेड़े तो खुद दुनिया ते करेंदा रह गया है। उस वक्त उसने हाल हाल मचा के आखना है या वैलता लैतनी लम अत्तखिज फुलानन खलीला। हाय मेरी बदनसीबी मैं फलाने नाल यारी ना लावा फलाने नाल ताल्लुक ना बनावा। मौलवियां ते पीरां ते गद्दी नशीना नू खुश करन ते ना लगा रह जावा। मैं सारी दुनिया नू कंड च करागा मगर लकद अज़ल्लनी अनी ज़िक्रे। मैं रब दे कुरान नाल ताल्लुक च पैदा करा ता अज ए मैनू दिहाड़ा ना वेखना पवेया। अज मैं मनी खलोता कान शैतानो लिल इंसान खजोल। शैतान नाल मैं यारी लाई रखी है लिहाजा अज शैतान भी मेरे नाल। खुद मने कान शैतान लिल इंसान खजूला खजल आख्या वैंदा धोखे नो फराड नो। उत्थे उस मनना है कि शैतान बड़ा धोखेबाज है। जंडू वाले अज त सीधी गल दसिया है दसे सो या इंजे चकर हो यार दसे सो। अज तोड़ी तोड़े विचों कहें शैतान नो डिठा है बोलो अल्लाह दे बंदे अखी नाल डिठा ने कि शैतान है। तो ये जड़ा खलात अल्लाह सही शैतान बड़ा धोखेबाज है। कान शैतान लिल इंसान खजूला ये बहुत बड़ा फराडी है। जदा वो तैनू नजर ही नहीं आया तो तू उत्थे दिन के अम्मत दे इल्जाम शैतान ते क्यों लगा रहे। मैं तुहानू नज़र आंदा पिया तुसा मैनू नज़र आ रहे हो शैतान नू डिठा ने बोलो तो सही यार शैतान नू डिठा है नहीं डिठा। तो जिहड़ी चीज़ नू तू डिठा ही नहीं तो उहदे उत्ते इल्जाम क्यों लगा रहे। कोई अकल कोई गल वड़दी है कि कोई ना। एक बंदा मैनू कोई सजा देंदा मैनू कोई तकलीफ देंदा मैनू कोई गाल कटदा मैं उन्हें वेख रहा तो मैं उन्होंने आख सकदा भई यार इस बंदे मेरे नाल ज़्यादती की थी। वो मैं इन इशारा किया इस कीती का ही नहीं तो सारे इदा ही वेखन लग गए। यानी एक बंदा सामने किसी नाल ज़्यादती करता है वह नज़र आ रहा बंदा अगले आता यार ए फलाने बंदे मेरे नाल बड़ी ज़्यादती की थी। शैतान तो नज़र ही नहीं आया फिर दिन कयामत ते तू शैतान ते इल्जाम क्यों लगा रहा। सोचने वाली गल है कि नहीं जी। तो अल्लाह का कुरान ये दसेंदा है कि जेड़ा भी कुरान दा मुखालिफ होंदा है वो चाहे शक्ल मौलवी दी होवे ते भावें पीर दी होवे उधर हकीकत कौन होंदा है। हुण बोलो वो कौन होंदा है शैतान होंदा है। इसे वास्ते अल्लाह का कुरान क्या आता है ओ मुनाफिक जड़े लोग हन जदा मुमिनीन नू मुखलिसीन सहाबा नू मिले ना आना मुनाफिक ता आदे हन इज़ा लकुल लदीना आमनू कालू आमन्ना बादशाह असत तोड़े नाल दे मोमिन है मगर व इज़ा खलव जदा हट के वंजे ना किदे इला शयातीन हिम जदा ओ आपने वडेरे सरदार मौलवियां ते पीरां कोलू अकाबरा कोलू जावे ना ओ उना नू गुमराह करने वाले मौलवियां ते पीरां नू कुरान के आखे है इजा खलऊ इला शयातीन हिम। मालूम होया जो भी कुरान दी मुखालफत करे छोटा या वड्डा है
और रब दिया नजर च इंसान नहीं बल्कि सारे बोलो वो कौन है शैतान है। हुण समझ आई ने हुण शैतान दी कुठी हलाल है या हराम है शैतान दी जबीया हलाल है या हराम है बोलो तो सही यार तुन्नी बेशक रखो मगर इत्थे तो मनो ना जो हराम है शैतान दी जबीया क्या है हराम है मुसलमान दी जबीया हलाल है शैतान दी जबीया बोलो हराम ता अल्लाह दे कुरान ने फरमाया इस बंदे ने जदा एतराफ करना है बिल्कुल अल्लाह मैं इन्ना मौलवियां ते पीरां ते गद्दी नशीना इन्हां दे हत्थे चढ़ गया मैं तो इन्हां नूं ही दीन दा ठेकेदार समझदा मगर मैनू तो अज पिया पता लगता है ये मौलवी ना हन बल्कि उच्चा बोलो अल्लाह दे कुरान ने फरमाया जदा इसने मन लेना है उस मौके ते अल्लाह करीम ने फिरिश्तियां दी टीम नो घलना है ते ओ टीम कितनी होनी है अलैहा तिसअता अशर अशर दस ते तिसअ नौ उन्नी फिरिश्तियां ने आवना है ये अल्लाह का कुरान आता ही ने अल्लाह फरमाना है उन्नी फिरिश्ते जदा आसेन उन्होंने उसनों टंगा टोली कर लेना है कोई बाजू पकड़ता पिया होना है कोई लत्ता पिया पकड़ता होना है जदा उन्हों चाह के लैके वेंदे पियो सिर अल्लाह ने तो फरमावना है इनू चाह के जहन्नम वाले पासे नहीं ले वाणा इन्ना लम्मा तगल हमलनाकुम फिल لِنَجْعَلَهَا لَكُمْ تَذْكِرَةً وَتَعِيَهَا أُذُنٌ وَاعِيَةٌ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاهِيَةٌ وَالْمَلَكُ عَلَى أَرْجَائِهَا وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ يومئذ ترضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابي إني ظننت أني ملاق حسابي فهو في عيشة راضية في جنة عالية اللہ فرماندا ہے कुछ इो जै खुश नसीब लोगों ने जिन्हां दे सज्जे हथ च मैं रब ने नाम अमाल देना है जिन्हां दे सज्जे हथ दे अंदर नाम अमाल आना है उन्होंने सारी दुनिया नू सड़ के आखना है हा ओ भाजो यार एक मेरा
जाना मैं माल पढ़ लाओ। उसने आखरा मैनु अगी दुनिया ते यकीन आई के एक दिन मैं अल्लाह दी अदालत दे अंदर हाजिर होना है। इसे वास्ते दुनिया ते मैं संभल संभल के कदम रखदा रह गया। मैं सोच सोच के अपनी जिंदगी बसर की है। उस दिन नतीजा ए निकलिया फहुआ फी इशत राजिया। आज रब ने मैनू जन्नत के अंदर भी ठिकाना उंजदा दिता है। जिवें जिवें मैं बंदे दी मर्जी आई अल्लाह फरमांदा जन्नत च ठिकाना भी तैनू देंदे है मगर उत्थे देंदे है जेड़े ठिकाने नू ए बंदा पसंद फरमाल है। यो जे मोमिन अल्लाह दुनिया ते सड़ के आता है या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना ओ मुतमइन जान रखण आलिया तैनू मैं बड़े झपीड़े चाड़े हिन मगर तू कह सूरत जी मैं रब तू मायूस नहीं होया। ओ मुतमइन जान आलिया इरजई इला रब्बिक हुण छोड़ दुनिया नू ते लौट आ कि दे इला रब्बिक अपने रब दी तरफ ते फिर राजियतन तू चूके दुनिया ते मैनू राजी कीता है मर्जिया अज जन्नत च ठिकाना भी मैं रब तैनू तेरी मर्जी दा अता फरमा दे सा। ए ओ बंदा है जिसने अपनी जिंदगी दी हरकत ओ सकनात नो उज ठा लिया है जिस ठाल नो मेरे महबूब दी सीरत ने पसंद फरमाया। दाढ़ी रख सो के कोई ना बोलो मेरे छिले मुछे भिरा बोलो चा यार क्या पता आज दिलू हो के चा बोलो ते रब पिछलियां गलतियां अजो ही माफ फरमा छोड़े। बाजे बाजे बह के तुस आते हो मौलवियां दियां गल्लां होंदियां सारा कोई इस्लाम ते दीन दाड़ी च पिया है हैं वत के आदन बंदे दा हया ते शर्म किथे होवे बोलो आधे हैं कि नहीं से आधे बंदे च मियां अंदर हया होना चाहिदा ते बाहरों मुन्नी हुई भी होवे तां वी कोई हर्ज वल ये गल कदी अपनी तुस ते मैं अपनी धी ते भैन वास्ते भी कदी सोची है धी नू कपड़े पवा के बाहर गलन दी कड़ी जरूरत है हयात बोलो हयात अंदर है धीया भैन नू कपड़े पवाण दी क्या जरूरत है। हुण चुप ये अंदर ही हया रखना जरूरी है तो मोहम्मद की सुन्नत किस वास्ते आई है मोहम्मद का अमल क्यों आया है मोहम्मद रसूलुल्लाह की सुन्नत का दीन च कोई दर्जा नहीं। इसे वास्ते ला इलाहा इल्लल्लाह इनू वखरा रब नहीं रखिया नाल ही रखिया इस मोहम्मद रसूलुल्लाह। अल्लाह फरमांदा जे ला इलाहा इल्लल्लाह नू भी मनना ही तो ओंज मन जिवें मेरा मोहम्मद रसूलुल्लाह। हया सिर्फ दिल च नहीं उस हया नू मोहम्मद की सुन्नत ने अमल नाल जाहिर फरमाया। मन क्या पता तू अंदरू बेहया है या बाहया है तेरे हया का पता ता लग सी जद मोहम्मद की सुन्नत ते सीरत ते अमल करके वेखी सी। इंजे है कि नहीं हुण तो इंज इंज करो यार नमाजा पढ़ सो ना लो जी इत्थे ही बैठे ने सुम उम बुक मुन उम यून अल्लाह बंदे मुसलमान ते नमाज फर्ज है कि नहीं है जी। अक्सर ऐसे जहन्नम च जहन्नमी गए पे उस उत्तू जंती ओदे कोलो पुछसन यार तू तो बड़ा मुवाहिदा है मरकजी शाह तो तौहीद सदीदा है ते तू इत्ते किदे आया पे के बनया तेरे नाल। अल्लाह दी कसम रब दा कुरान फरमांदा है
जदों उस कोल पुछे वही सी मा साला का कुम फी सकर, तू केड़ा जुर्म कीता है जो जहन्नम में आया पे है। उस अगो आखना कालू लम नको मिनल मुसल्लीन, मैं नमाज दे नेड़े, बोलो होड़, मैं नमाज दे नेड़े कोई ना होइंदा, ऐ नमाज नहीं पढ़ी जेदी वजह तो रब ने मैनू भी जहन्नम दा बालन बना दिया। केड़ा शोभा है मोहम्मद दी शरीयत दा जिसनु रब ने गैर अहम रखे हो। हर शोभा मोहम्मद दी शरीयत दा ओ दीन दा अहम हिस्सा बन के आया। इस वास्ते सोहणे मोहम्मद करीम दी सीरत ते सुन्नत ते अमल करो, शक्लां कम अज कम मुसलमाना लिया बढ़ाओ। मगर हुण रफ्ता रफ्ता साडा जहन ऐसा बन चुका है कि ऐसा ने भी जेड़ा दाड़ी वाला उसी ना सिरों का बेईमान हो सी, इंज नहीं से आते जेड़ा दाड़ी रखा लाए उन्होंने तो लोग हिकारत ना हो मौलवी, यानी ये दाड़ी सिर्फ मौलवियों वास्ते है। और कई लोगों आखींदा है बड़े बड़े बिजनेसमैन होते हैं उन्होंने आखी ना यार तू उन तो ठीक है यार ए कमजोरी भी खत्म कर जा दाड़ी रखा जा, वो आदा जी मेरा कारोबार ऐसा है जिस सच ज्यादा बोलिया वैदा है, मेरा कारोबार ऐसा है जिंद झूठ छूठ भी चलता है, बस मैं शर्म आती है भाई मैं हूँ दाड़ी रखा के झूठ बोला ये मैं अच्छा नहीं लगना। तो देख लो वो खुद मनी पे कि नबी की सुन्नत ते अमल करने की पहली बरकत तो यह है ना कि यह सुन्नत बंदे को झूठ छुड़ा देती है, ये पहली बरकत तो जाहिर हो ही के ना हो कि सुन्नत मोहम्मद रसूलुल्लाह ते अमल करने वाला बंदा वो झूठा नहीं हो सकता। बाजे बाजे बैठे होंगे हो तो क्या यार तैनू हया ही नहीं आया वो चिट्टी दाड़ी वाला बजुर्ग आई तो तू केड़ा बदतमीज हो के बोलिया कि शहनू पेश करेंदा है, बोलो यार केड़ी शहनू पेश करेंदा है चिट्टी दाड़ी, यानी नबी दे चेहरे दा रब ने इतना हया रखे है ते तू एडा बेहया बनया जो सारा हया मुना के रगड़ा के गंदियां नालियां च सटे ही तो वल तू अजय आखे के मैं मुसलमान हाँ तो फिर दीन कितों लभना है। नाराज तो नहीं होना भी नहीं क्योंकि अल्लाह शाला असा मौलवियों हया दिती रखे तो असा ही तुम्हें सीधी गल दसनी है, और कोई नवा नबी कोई नहीं आवना, नवी शरीयत ते दीन कोई नहीं आवना, अल्लाह ने दीन मुकम्मल फरमा दिता है। हुण जे गल सच्ची दसनी है तो असा ही तुम्हें दसनी है, इस वास्ते सच्चिया गल्लां थोड़ी जी कड़विया होंदिया है मगर कड़वी लगती उन्हां नूं है जिहड़े शुगर के मरीज होवे अंदर गंद खलोता होवे, मुसलमान बंदे नूं सच्ची गल कड़वी नहीं लगती, उहदा तां हां ठरदा है क्योंकि इन्नमल मुअमिनून मुसलमान की निशानी ये है इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम, जदा वो रब दे कुरान दे तस्करे सुनता है मुसलमान का दिल ठर वैंदा है, उहदे दिल ले सकून आ वैंदा है। सच्ची गल कड़वी कैनू लगसी जिंदे अंदर बीमारियां खलोतियां होस। अच्छा डॉक्टर का के काम होंदा है, उहदा इलाज करना उहदी मरज नूं, उही सब ये जो ऑपरेशन होंदा किस वास्ते होंदा है भाई ताकि इहदी तकलीफ खत्म हो जाए। मगर हुण वह मरीज जिहड़ा अगू उहनू खलियां ते पौलियां नाल नहीं मरेंदा, हालांकि पता है इस मेरा ढिड चीर छोड़ना है, इंजे है कि नहीं, मगर मरीज अगू गल ही कढ़दा है डॉक्टर नूं, उहनू पता है कि जो कुछ करदा पिया मेरी खैर खाई वास्ते करदा है, इसे वास्ते खामोश होंदा है ना। इस वास्ते जिहड़ा गल तुहाडी खैर खाही दी करे उहनू अपना दुश्मन ना समझिया करो। सज्जण उहो होंदा है जिहड़ा सज्जण दी हर वक्त खैर खाही दी फिक्र करे,
सज्जन वह नहीं होता जरा मूह से सज्जन बनया रहे ते कंड पिछू कापा चलाई रखे। इस वास्ते मैं तो इस सोच नी सलाह पे करदा कि मरना असा जरूर है, सिर्फ तुसा नहीं होना, असा भी मौलवियों भी उठा ही होना है, सारी कायनात उठा ही होनी है। ऐसा अमल कर, ऐसी सीरत अपना, ऐसा पैगंबर की सुन्नत पे अमल कर कि तू जदा दिन कयामत ते आ रहा होवे तो जन्नत के दरवाजे ते तेरा इस्तकबाल मुहम्मद रसूलुल्लाह पिया करेगा। इतना ही हो सकता है जदा साड़ी जिंदगी मुहम्मद पाक की सीरत के मुताबिक गुजरे। दाड़ी रखाई सो कि कोई ना, नमाज़ा पढ़ सो, बोलो यार उच्चा चा बोलो, नहीं छाला पाँगा जबान ते, नमाज दे पाबंद बन सो। जेड़े मुसलमान हो वो तो उच्चा बोलो यार, जेड़े किरार हो बिशक चुप करके बैठे रहो, नमाज़ा पढ़ सो सारे। अल्लाह पाक अमल दी तौफीक अता फरमाए। आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।